हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर राजन कुमार श्रीवास। ये अरिस्टोकॉप DX सिरप है और ये 100 ml में आता है। इसको हम सूखी खांसी में यूज करते हैं। जब भी किसी को सूखी खांसी होती है उसके लिए हम यूज करते हैं। अरिस्टो कंपनी का जो है बनाती है इसको। और भी कई प्रोडक्ट आते हैं अरिस्टो के। 129 रुपये MRP है। एक ढक्कन सुबह शाम आप ले सकते हैं अगर आप सूखी खांसी आपको आ रही है। थैंक यू।